हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज मेरे पास सैमसंग M40, ठीक है। इसमें ऑडियो प्रॉब्लम है। तो ऑडियो मतलब इसमें कुछ भी काम नहीं कर रहा, ठीक है ना। इसमें रिंग बज रही है, कुछ भी नहीं हो रहा। तो एक बार देखते हैं कि इसमें क्या हो रखा है, ठीक है। किस तरीके से हम इसका रिपेयर कर सकते हैं वो देखते हैं। तो पहले सेट को चालू होने देते हैं। ये हमारा चालू होने लग गया, ठीक है। देखो, इसमें मैंने अगर आप देखो नॉर्मली देखें तो मैंने इसमें सब कुछ चेक कर चुका हूँ। जैसे आपका एयर स्पीकर का जो पॉइंट होता है, जहाँ पे एयर स्पीकर कनेक्ट होता है, वहाँ पे जो वैल्यू होता है वो ओके है, उसमें मैंने चेक कर चुका हूँ। और जो मेरा रिंगर का है उस पर भी मैंने चेक कर चुका हूँ, नॉर्मल है। जिस तरीके का उसका वैल्यू आना चाहिए था वो प्रॉपर है, ठीक है। हाँ, तो फिर भी अभी भी प्रॉब्लम है। तो थोड़ा सा मैं आईसी के आसपास चेक करना शुरू कर देता हूँ, ठीक है। तो देखते हैं किस तरीके से चेक होता है। देखो, इससे आगे का वीडियो भी रिकॉर्ड तो किया था, लेकिन कुछ प्रॉब्लम आ गई थी। लाइट चला गया था तो पूरा रिकॉर्ड नहीं कर पाया, मतलब बैकअप नहीं कर पाया मैंने, ठीक है। तो शुरू करते हैं यहाँ से। अभी कोई भी इसमें साउंड है नहीं, ठीक है। तो आप देखते हैं किस तरीके से हमारा चेकिंग होता है और क्या प्रोसेस होता है। और अगर आपका ऑडियो प्रॉब्लम हो तो आप क्या क्या चीज़ को चेक करें, ठीक है। सबसे पहले तो मैंने बता दिया, जो भी आपका जैसे माइक, स्पीकर, रिंगर कुछ भी ख़राब हो तो उनका पहले जहाँ पे आप चेक कर रहे हो, जो चीज़ आपका ख़राब है उसमें पहले चेक कर लो। जैसे इस एयर स्पीकर प्रॉब्लम है तो एयर स्पीकर का टिप्स चेक कर लो, उसमें का वैल्यू चेक कर लो, ठीक है। और आपका अगर रिंगर प्रॉब्लम है तो रिंगर की चेक कर लो। तो ये सारा कुछ ज़रूरी है, ये हमारा इनिशियल पॉइंट रहता है, ठीक है। उसके बाद वो सारा कुछ अच्छा है तो हमको कुछ आगे बढ़ना पड़ता है। अब ये पता होना अच्छा कैसा होता है, बुरा कैसा होता है, तो वो बहुत रेयर केस है, ठीक है। उसमें आपको थोड़ा सा 1-2 सेट में प्रैक्टिकल करना ही पड़ेगा। और अगर आप 1-2 सेट में अगर थोड़ा सा भी टेस्टिंग कर लोगे तो आपको आइडिया आने लग जाएगा कि अच्छा, स्पीकर में इस तरीके का रीडिंग होता है, रिंगर में इस तरीके का रीडिंग होता है, माइक में इस तरीके का रीडिंग होता है, ठीक। तो वो लगभग सब में सिमिलर ही रहता है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे की बात की बात है, लेकिन जो कॉमन सेंस लगता है वो सब में एक ही लगता है, ठीक है। तो अगर आप इस तरीके से सबका वैल्यू, वोल्टेज अगर आप याद कर लोगे, रख लोगे, कोई सेट भी आया तो आप चेक करने में कोई बुराई नहीं है। आप आराम से चेक करके अपने पास डाटा रख सकते हो, ठीक है। वो डाटा आपको बहुत ज़्यादा काम आएगा बाद में। तो हम देखते हैं, शुरुआत करते हैं। तो ये मेरा जो दिख रहा है ये ऑडियो का सेक्शन है, ऑडियो आईसी है। तो मैं एक बार देख लेता हूँ आसपास का कंपोनेंट क्या कंडीशन है, किस में कितना वैल्यू आ रहा है। वो सारा कुछ देखने के बाद ही पता चल पाएगा, ठीक है। चलो मैं शुरुआत करता हूँ यहाँ से। और ये जो देख रहे हो आप सामने, ये यहाँ पे ठीक है कंडीशन। ये मेरा ऑडियो आईसी देख रहे हो, मेरा नहीं है, मोबाइल का ऑडियो आईसी। एक सेकेंड, थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं। चलो अब देखो देखो, ये बाद में आपका भी काम आएगा। अगर किसी सेट में दिक्कत आ गई तो आपको चेक करना होगा। यहाँ पे देखो, इस साइड 315 आ रहा है मेरा, ठीक है। इस साइड बीप, इस साइड भी बीप। ये देखो वैल्यू देख रहे हो, वैल्यू बहुत, ये देखो पूरा शॉर्टिंग वैल्यू आ रहा है, मतलब ना के बराबर। तो मतलब ये जो 1.8 सप्लाई है, मे भी मेरे को लग रहा है, तो ये पावर आईसी से आना चाहिए। ये वाला वोल्टेज जो है कहीं से शॉर्टिंग है, ठीक है। अब ये शॉर्टिंग या तो पावर आईसी से हो सकती है, या तो इसी ऑडियो आईसी से हो सकता है, या तो कोई इसका लाइन में लगा हुआ कंपोनेंट हो सकता है।
तो ये कहाँ से शॉर्टिंग है ये मेरे को पता करना पड़ेगा। ठीक है, पता करने का बहुत अच्छा और आसान तरीका आपको मैंने बहुत सारे वीडियो में बता रखा है। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा आप रोजिन लगा लो इसमें। ठीक है, रोजिन एक ऐसी ये जो फ्रीज़र स्प्रे होता है उससे भी अच्छा है, थोड़ा देर तक भी टिकता है, और वो तो एक ही बार में। एक सेकेंड, देखो पंखा ज़रूर बंद कर लेना, नहीं तो मेरी जैसी कंडीशन हो जाएगी। देख रहे हो पंखे की वजह से, ये देखो सारा धुआं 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 हो रहा है। लगता है मेरे को कल तक ही लग पाएगा इसमें। चलो इतना काफ़ी है, पता चल जाता है। ठीक है, तो इसमें देखो सबसे बड़ी बात है, मैं 1.8 वोल्टेज से शुरुआत करूँगा इसमें। ठीक है, क्योंकि 1.8 2.8 और जो हमारा BPS लाइन होता है वो आएगा ऑडियो में। तो मैं 1.8, क्योंकि मेरे को देखो मैंने सर्किट नहीं देखा हूँ, कुछ भी नहीं देखा हूँ, तो मैं 1.8 का दे के देखता हूँ पहले। ठीक है, तो 1.8 किसी भी एक कैपेसिटर में लगा के देखता हूँ मैं, किसी में लगा लेते हैं। और ये देखो सामने जो ये कंपोनेंट है ये शॉर्टिंग निकल गया। मतलब कितना आसान है। ठीक है, तो इसको हमको निकालना पड़ेगा एक। और सबसे प्रॉब्लम वाली बात इनमें, आप अगर इसमें देखोगे, एक बार मैं फिर से दिखा देता हूँ आपको, और फिर बाद में समझाऊंगा मतलब क्या चीज़ कहना चाह रहा था मैं। इसको एक बार फिर से देख लो आप। वोल्टेज भी देख लो 1.8 5 एम्पियर। जैसे मैंने दिया ये देखो एक कंपोनेंट पिघल गया। तो मैं ये कहना चाह रहा था, इसमें आप देखोगे तो एकदम हैवी कैपेसिटर लगा रखे हैं ऑडियो सेक्शन में, और सबसे ज़्यादा पावरफुल सेक्शन में ऑडियो होता है। अगर आप यहाँ का कैपेसिटर उतार दोगे तो आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। इसको निकाल के लगाना भी है। ठीक है, इसको निकाल के आपको हटाना नहीं है। अब 3 है इसमें होने के लिए, लेकिन मैं आपको ये सलाह दूंगा इस चीज़ में कि आप इसको लगाएं ज़रूर। अगर इसको नहीं लगाओगे तो आपको साउंड में दिक्कत आ सकता है, आपका सरसराहट आना, किट सा आवाज़ आना, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, या आवाज़ फट के आना, कट के आना, तो इस तरीके का प्रॉब्लम। क्योंकि देखो अगर आपको इसको मैं ऑसिलोस्कोप अभी तो है नहीं मेरे पास, आएगा 1-2 दिन में, तो उसमें फिर से मैं आपको चेक करा के दिखा दूंगा कि मतलब इसमें क्या रेशियो होता है। ठीक है, तो इसमें देखो कैपेसिटर का बहुत ज़्यादा अहमियत होता है। जो आपका सिग्नल होता है उसको एकदम ज़्यादा कंट्रोल करना होता है। ठीक है, एकदम स्ट्रेंथ रखना होता है, तो इसलिए इनमें कैपेसिटर लगा हुआ होता है। ठीक है, उसके लिए अगर कैपेसिटर का क्या काम है जानने के लिए आपको कैपेसिटर थोड़ा सा स्टडी कर लेना चाहिए। ठीक, क्योंकि कैपेसिटर अगर आप समझ जाओगे तो बहुत ज़्यादा काम में आने वाला है। ठीक है, तो अगर आपने ऑडियो सेक्शन और नेटवर्क सेक्शन की बात, मैं 2 सेक्शन की अगर मैं बात करूँ तो कैपेसिटर नहीं हटाना चाहिए। भले उसमें 2-3 एक्स्ट्रा लगे हुए हो, तब भी आपको कैपेसिटर कोई भी नहीं हटाना, क्योंकि उसका जो परफेक्ट बेस होता है वो उसी कंडीशन में लगा रखा होता है। ठीक है, तो मैं एक बार देखता हूँ चेक करके क्या कंडीशन है। ओके, बाद में इस कैपेसिटर को मैं बाद में लगा लूँगा। अगर आपका थोड़ा सा साफ़ करके इसको लगा देते हैं। देखो आपको कैपेसिटर कौन सा लगे, कौन सा लगता है, वो अगर आपको पता करना है तो देखो थोड़ा सा इसमें आपको स्कीमेटिक रीडिंग करना आना चाहिए। ठीक है, स्कीमेटिक दिखना आना चाहिए। और अगर आप 2-3 बार स्कीमेटिक देखोगे, 2-3 बार ऑडियो सेक्शन देखोगे, तो
आपको समझ में आ जाएगा कितना वोल्टेज में कितना वोल्टेज का लाइन हो तो आपका कितना वोल्टेज और कितना माइक्रोफैरेड या पिकोफैरेड का आपका कैपेसिटर लगता है, वो आइडिया आ जाता है। ठीक है, तो अभी मैं खाली साउंड चेक करके देख लेता हूँ, कुछ ना कुछ साउंड आ जाएगा तो मैं बाद में इसमें कैपेसिटर लगा लूँगा। ठीक है, तो कैपेसिटर लगाना नहीं बोलना है इस चीज़ में आपको, सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे ज़रूरी चीज़ है। और देखो, जब भी आप रिपेयर करते हो तो सबसे पहले आपको बारीकी से समझना होगा कि आपके में दिक्कत क्या है। आप ये नहीं कि ऑडियो प्रॉब्लम में आईसी उखाड़ दिया लगा दिया, ये नहीं होता। पहले आप चेक कर लो कि किस पार्ट में चेक हो सकता, मतलब चेकिंग प्रोसेस को फॉलो करो आप। मैंने आगे भी बहुत सारा वीडियो बना रखा है। ठीक है, आप उनमें देखो, आप किसी अच्छे यूट्यूबर और का भी वीडियो देखो, मतलब बहुत सारे हैं, तो आपको प्रोसेस फॉलो करना चाहिए। ठीक है, तो देखते हैं ऑडियो चेक करके क्या कंडीशन है। शायद हो चुका होगा क्योंकि शॉर्टिंग था, तो इसको कुछ ना कुछ साउंड दे देना चाहिए। आपको थोड़ा सा जो भी हमने वीडियो रखे हैं अपलोड किए हैं, तो आपको थोड़ा सा फ़ायदा मिल सकता है इस चीज़ से, क्योंकि जो भी वीडियो हैं वो नया प्रॉब्लम रिलेटेड है, मतलब किसी भी प्रॉब्लम को हम किस तरीके आसान तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, वही बताना चाहे हमने। चलो हम डायल करके देखते हैं। ये आ गया इसमें, और लाउड ये रहा, लाउड में भी, यानी कि हमारा काम बन चुका है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत ज़्यादा धन्यवाद।